नमस्कार। आज एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक मौसम बदल रहा है और मैं बहुत सारे लोगों को बीमार देखता हूँ। ज़ुकाम है, खांसी है और ये बदलते मौसम में ज़्यादा होता है। तो पंचगव्य में गायों से हमें ऐसा क्या मिल सकता है जिससे हम अपने को स्वस्थ रख सकते हैं, ख़ासकर ऐसे चेंजिंग सीज़न में और पोल्यूशन में जो स्पेशली दिल्ली एनसीआर और मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में है। तो इसमें छोटी सी 3 चीज़ें हैं जो अगर आप ट्राई करेंगे तो मैं आपको बता सकता हूँ कि इनका तुरंत लाभ आपको मिलेगा। अ, तुलसी गिलोय गौ अर्क 2 चम्मच दिन में 3 बार गुनगुने पानी के साथ मिलाकर लेना है। जैसे ही उसको पीते हैं उसके साथ एक मीडियम साइज़ च्यवनप्राश की स्पून आप खा सकते हैं और नाक में एक-एक बूँद दिन के टाइम पंचगव्य नोज़ ड्रॉप ये आप डालें। इन चीज़ों से इमीडिएट रिलीफ़ आपको मिलती है। अगर आपको सर्दी, खाँसी, ज़ुकाम हो चुका है या होने वाला है, आपको कई बार लगने लगता है कि अब गला ख़राब है तो हो जाएगा, और अगर आपको बचना है तो ये चीज़ें आप बदलते मौसम में ज़रूर करें। इन तीनों चीज़ों का उपयोग करें और आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा इनसे मिलेगा। ये ट्राइड एंड टेस्टेड चीज़ें हैं ओवर ईयर्स एंड ईयर्स। सो आई विश यू गुड हेल्थ। नमस्कार।